أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم وإدرته الطيبين الطاهرين المنتجبين المنتخبين لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين اللهم عجل فرجه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام صلوات کل گزارش کی جا چکی تھی کہ ہماری اس سال کی گفتگو کا عنوان بھی تقریباً وہی رہے گا کہ جو گزشتہ دو سال سے اس آغا خانے کی مجالس کا عنوان بن رہا ہے اور وجہ صرف یہ ہے کہ موجودہ ماحول اور معاشرے میں جہاں اب اتنی سمجھ اور اتنا شعور آ چکا ہے کہ لوگ اسلام کے ظاہری احکامات پہ عمل کرنے کو تیار ہیں، کسی نہ کسی انداز سے نماز، کسی نہ کسی طریقے سے روزہ، سب نہیں تو ایک بہت بڑی تعداد کے چہروں پہ داڑھی، ایک بڑی تعداد میں خواتین کے سروں پہ چادر، یہ ظواہر احکام اسلامی پہ عمل ہو رہا ہے۔ تو ہمیں ایک مرتبہ پھر اس خطرے سے آگاہ رہنا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دین پہ یہ عمل فقط اسی نسل تک برقرار رہے کہ جو براہ راست ان احکامات کو علماء کرام سے حاصل کر رہی ہے، اور بعد میں آنے والی نسل معلومات نہ ہونے کی بنا پر ایک مرتبہ پھر اسی مقام پر پہنچ جائے کہ جہاں پہ ہمارے یہ نوجوان اور یہ بزرگ آج سے 10 یا 20 یا 30 سال پہلے تھے۔ چنانچہ اولاد، گھر والوں، خاندان والوں اور محلے والوں کے سلسلے میں جو ایک مومن کی ذمہ داری ہوتی ہے، اس عنوان پہ گفتگو ہو رہی ہے۔ قرآن کریم کی جس آیت کا انتخاب کیا گیا ہے، سال گزشتہ سورہ تحریم کی آیت ہمارا سرنامہ کلام تھی، اور اس سال یہ سورہ نساء کی پہلی آیت کہ جس میں قرآن یہ اعلان کر رہا ہے کہ اس دنیا میں تو تم بری یا بھلی جس طرح سے زندگی چاہے گزار لو، یہاں نہ کوئی ظاہری طور پہ تمہارا ہاتھ پکڑنے والا ہے، نہ شاید کسی میں اتنی ہمت ہو کہ کسی غلطی پہ تمہیں ٹوک دے، خصوصاً اگر تم پیسے والے ہو، خصوصاً اگر تم کسی بڑے عہدے پر فائز ہو، خصوصاً یہ کہ معاشرے میں اگر تمہاری کوئی پوزیشن ہے۔ لیکن ایک دن تو ایسا آنے والا ہے کہ جب بڑے سے بڑے شخص کا بھی سر جھکا ہوا ہوگا، جب پیسے والے غریبوں سے زیادہ پریشان ہوں گے، جب عہدے والے عہدہ نہ رکھنے والوں سے زیادہ مصیبت میں مبتلا ہوں گے۔ والامر یومئذ للہ، جس دن حکم صرف خدا کا چل رہا ہوگا، وہ دن اس کے لیے تمہیں تیار رہنا ہے۔ تیار رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جہاں قیامت کا ذکر آیا اور تم خالی ڈر گئے
तुम खाली परेशान हो गए, तुमने तौबा शुरू कर दी, तुम्हारी आंखों में आंसू आ गए, तुम्हारा दिल सहमने लगा। तैयारी का ये मतलब नहीं है कि बस जितनी देर तक ये तस्किरा रहा तुम खौफजदा रहे, बल्कि तैयारी का मतलब ये है कि ये मालूमात भी हासिल करो कि उस दिन होगा क्या और जो उस दिन होने वाला है उससे बचने का क्या तरीका है। तो कुरान सूरह निसा की सबसे पहली आयत में मैदान कयामत के सिलसिले में एक मोमिन के सामने सबसे पहला जो मसला आने वाला है उसको बयान कर रहा है और इरशाद हो रहा है कि मैदान कयामत में जब तुम हाजिरी दोगे तो सबसे पहला सवाल तुमसे क्या किया जाएगा, इस पर गौर करो। वत्तकुल्लाह, उस अल्लाह से तुम्हें डरना है। वत्तकुल्लाह, उस अल्लाह के सिलसिले में तुम्हें तकवा इख्तियार करना है। अल्लज़ी तसाअलून बिही, जिसके बारे में मैदान कयामत में सबसे पहला सवाल होगा। ये बात तो बिल्कुल वाज़ह है कि कयामत के मैदान का पहला सवाल ज़ाते इलाही ही के बारे में होगा कि खुदा की कितनी मारिफत तुमने हासिल की, खुदा की इस मारिफत का कितना हक तुमने अदा किया। लेकिन इसके बाद कौन सा सवाल हो रहा है? क्या नमाज का सवाल हो रहा है? नमाज अहम तरीन चीज है। क्या रोजे का सवाल हो रहा है जो नमाज के साथ एक जुज़ ला यन्फक है? क्या खुम्स व ज़कात का सवाल हो रहा है? क्या हज का सवाल हो रहा है? कुरान कह रहा है कि नहीं, ये सब सवालात होंगे, ये खास तरतीब के मुताबिक होंगे। लेकिन मैदान कयामत में ज़ाते इलाही के बाद दूसरा जो सवाल हो रहा है, वल अरहाम, वो तुम्हारे उन सगे और खूनी रिश्तेदारों के बारे में हो रहा कि जो रहम के सिलसिले में तुमसे मुत्तसिल हैं। खुदा के बारे में सवाल पूछा गया और उसके बाद मैदान कयामत का दूसरा सवाल अरहाम के बारे में है, रिश्तेदारों के बारे में है। रिश्तेदारों के घर में मुलाकात के लिए तुम कितनी मरतबा गए? परेशान हाल और मुसीबत ज़दा रिश्तेदारों की तुमने कितनी माली मदद की? और रिश्तेदारों में सबसे पहले वालिदैन, उनके एहतराम का तुमने कितना ख्याल रखा? ये यकीनन ये सारी बातें पूछी जाएंगी जो मोमिन पर वाजिब और उसका फरीजा। लेकिन इनके साथ साथ जो सवाल होगा वो ये भी होगा कि तुमने अपने रिश्तेदारों के दीन के बारे में क्या कोशिश की थी, तुमने अपने रिश्तेदारों तक इस्लाम पहुंचाने की क्या कोशिश की थी। और रिश्तेदार भी सब बराबर के तो नहीं है। इस्लामी अकीदे के एतबार से वालिदैन रिश्तेदारों में सबसे पहले आते हैं, तो सबसे पहले उनका हक है। और वालिदैन के फौरन बाद इंसान की औलाद आती, इसके बाद औलाद का हक है, और फिर औलाद के बाद वो रिश्तेदार आते हैं कि जिन्हें इंसान की मीरास मिला करती। तो अब जो हमारी गुफ्तगू शुरू होने जा रही ये अगरचे तमाम रिश्तेदारों के बारे में है, लेकिन खसूसियत के साथ इंसान पे इन रिश्तेदारों में से औलाद के बारे में जो ज्यादा अहम फरीजा आयद हो रहा उसका तस्किरा करना इन मजालिस में मकसूद है। साले गुज़श्ता कुछ बातें बयान हो गई हैं, थोड़ी सी तकरार आपको नागवार तो गुजरेगी, लेकिन उन लोगों के लिए कि जो एक साल के बाद इन मजालिस में तशरीफ ला रहे हैं, पिछले साल की बहुत सी बातें जहन से निकल चुकी होंगी। तो आइए अब हम ये देखते हैं कि जब मैदान कयामत में ला इलाहा इल्लल्लाह यानी अल्लाह के बारे में हमसे सवाल हो गया और उसके बाद नामा आमाल का दूसरा सफ़ा खोला गया और रिश्तेदारों के बारे में सवाल शुरू हुआ, तो हमने अब तक इसका कितना हक अदा किया है और जो हक रह गया है उसे अदा करने का तरीका क्या है? एक बात जो इस्लाम बार बार कह रहा है, मुसलसल कह रहा है और इतनी कसरत के साथ के बाद बयान भी की जाती है मिंबरों से कि ये वो हदीस है, ये वो मशहूर हदीस है कि तकरीबन हर कान इससे आशना है, कुल्लु मौलूदिन यूलिदु अला फितरतिल इस्लाम। पैगंबर इस्लाम इरशाद फरमा रहे हैं कि याद रखो, हर पैदा होने वाला बच्चा जिसको अल्लाह पैदा कर रहा, हमारा ये अकीदा तो नहीं कि इस दुनिया में जो खराबियां हैं वो भी अल्लाह की जानिब से होती। हम इस अकीदे के हामिल नहीं कि चोर अगर चोरी करता है तो इसलिए कि अल्लाह ये चाहता है कि ये चोरी करे। हमारा ये अकीदा नहीं कि शराबी को अल्लाह ने शराब पिलवाई। हमारा ये अकीदा नहीं कि जानी के जिना का सबब को ज़ाते इलाही बनी। हमारा ये अकीदा हरगिज़ नहीं कि हुसैन इसलिए कत्ल हुए कि अल्लाह ने यह चाहा था कि यजीद हुसैन को कत्ल करे। हमारे अकायद में ये शामिल कि अल्लाह इंसान से बुरे काम नहीं करवाता। ये तमाशा खुदा के यहाँ हो ही नहीं सकता कि पहले एक आदमी को शराब पिलवाए और फिर मैदान कयामत में उसको सजा दे कि तुमने शराब क्यों पी। एक आदमी से चोरी करवाए और फिर उसको सजा दे कि तुमने चोरी क्यों की।
بہلول دانا نے اپنے وقت کے ایک امام کو اس سوال کا جتنا بہترین جواب دیا وہ ہر ایک کو معلوم ہے۔ تو ہمارا عقیدہ تو یہ کہ اللہ نے ایک انسان کو آزاد اور خود مختار پیدا کیا، گناہ وہ اپنی وجہ سے کرتا، تو اللہ جب ایک بچے کو اس دنیا میں بھیجتا تو پیغمبر کی مشہور اور معروف حدیث، ہر ایک کان اس سے آشنا ہے کہ کل مولود یولد علی فطرۃ الاسلام، ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر پیدا ہوتا، اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا، اللہ نے اسے ایسا پیدا کیا کہ اگر اسے تم مسلمان بنانا چاہو تو بہت آسان، وہ پیدا ہی اس فطرت اسلام پہ ہوا۔ لیکن پھر پیغمبر کی اسی حدیث کا دوسرا ٹکڑا، یہ اس کے والدین ہیں جو اسے یہودی بناتے ہیں یا عیسائی بناتے ہیں، اللہ نے اسے مسلمان پیدا کیا، والدین نے اسے یا یہودی بنایا یا عیسائی بنایا۔ اور پیغمبر اسلام کی اسی حدیث کو جسے اللہ کے رسول نے مختصر طریقے پہ بیان کیا، اگر ہم پھیلانا چاہیں تو یہ کہا جا سکتا کہ اللہ نے ہر ایک کو مسلمان پیدا کیا، اللہ نے فرعون کو فرعون بنا کے پیدا نہیں کیا، نمرود اپنی پیدائش کے وقت نمرود نہ تھا، شیطان اپنی خلقت کے وقت شیطان نہ تھا، یزید جس وقت پیدا ہوا اس وقت یزید نہیں تھا، شمر اور عمر سعد جب پیدا ہوئے تو وہ عمر سعد یا شمر نہ تھے، وہ پیدا تو فطرت اسلام پر ہوئے، اس لیے کہ یہ پیغمبر معصوم کا، یہ مخبر صادق کا، یہ رسول امین کا ٹکڑا کی حدیث کا ٹکڑا ہے کہ ہر پیدا ہونے والا مسلمان پیدا ہوا۔ لیکن پھر کوئی ایسا سبب ہوا کہ ایک مسلمان فطرت پر پیدا ہونے والا نمرود بنا، اسلامی فطرت پر پیدا ہونے والا فرعون بنا، اسلامی فطرت پر پیدا ہونے والا ابو جہل بنا، اسلامی فطرت پر پیدا ہونے والا یزید بنا، اسلامی فطرت پر پیدا ہونے والا عمر سعد بنا۔ اور پیغمبر نے بتا بھی دیا کہ ان کو اسلام سے ہٹا کے کفر پر یا شرک پر لانے والے کون ہیں، آغاز کہاں سے ہوتا ہے، اسٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے۔ سب سے پہلی ذمہ داری پیغمبر نے والدین پر عائد کی ہے، یعنی دوسرے الفاظ میں شمر ہو، عمر سعد ہو، ابو جہل ہو، یا حتیٰ یہ کہ نمرود اور فرعون ہو، اس کے والدین کا بھی دخل ہے ان کو سیدھے راستے سے ہٹانے میں۔ اور پھر جب ہم روایتوں کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک بچہ جو اللہ نے تو پاک اور پاکیزہ یا ہماری اردو زبان میں معصوم پیدا کیا ہے، وہ گناہ کے راستے پہ جو جاتا ہے، تو اس کی چار وجوہات ہیں جو روایت میں بتائی گئی ہیں۔ اب بعض علماء نے ان چار سے پانچ اور پانچ سے چھ چیزیں نکالی، لیکن روایتوں کا خلاصہ چار چیزیں بتائی گئی ہیں کہ پیدا ہونے والا معصوم پیدا ہوا ہے۔ لیکن پہلی چیز توارث ہے، وراثت ہے، کہ جو اسے راہ حق سے ہٹایا کرتی ہے۔ وراثت کے معنی جو اس کے والدین نے اس کو عطا کیا ہے، جو اسے ماں باپ کی جانب سے ملا، ماں باپ کے علاوہ اس میں دوسرے بزرگ بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ دوسری چیز جو ایک اولاد کو بنانے یا بگاڑنے میں دخل رکھتی ہے وہ ہے، جو دوسری چیز یہاں پہ آتی ہے، تربیت۔ کیا تربیت اس کو دی جا رہی ہے، کیسا ماحول اس کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے۔ والدین، ایک تو والدین کی طرف سے وراثت ملتی ہے، یہ دو چیزوں کا فرق ذہن میں رکھیے گا ورنہ بعد میں خرابی پیدا ہو جائے گی۔ ایک ہے وراثت اور ایک ہے تربیت، دونوں کا فرق کچھ مجالس میں پہلے آ چکا ہے، اشارتاً آج بھی میں تذکرہ کروں گا۔ اور تیسری چیز جو ایک لڑکے کو یا لڑکی کو یا پیدا ہونے والے بچے کو بگاڑتی ہے وہ ہے استاد۔ کیسا استاد اس کو دیا گیا، کس کے پاس اس کو تربیت کے لیے بھیجا گیا۔ اور چوتھی چیز جس کا خصوصی تذکرہ روایتوں میں آیا وہ ہے ماحول، وہ ہے معاشرہ۔ آپ کو شاید یاد ہو کہ اس مجالس کے سلسلے میں سال گزشتہ کی آخری تقریر میں میں نے اشارتاً ہجرت کا تذکرہ کیا تھا، وہ یہی چوتھی چیز تھی کہ اگر ماحول بگاڑنے والا تو والدین پر ہجرت کرنا اور اپنی اولاد کو ہجرت کروانا واجب۔ یہ چار چیزوں کا تذکرہ روایتوں میں بار بار آیا، یزید کیسے بنا، عمر سعد کیسے بنا، شمر کیسے بنا، انہی چار میں سے کسی نہ کسی چیز کا دخل ہوتا، یا وراثت میں اسے خرابیاں ملتی، یا تربیت کے نتیجے میں اسے خرابیاں ملتی، یا استاد کی طرف سے اسے خرابیاں ملتی، اور یا محیط اور ماحول کی مدد سے خرابیاں ملتی۔ اب بعض روایتوں میں ایک پانچویں چیز گھر بھی آ گئی کہ کس گھر میں آپ نے اس کو رکھا ہوا، لیکن بہرحال وہ ماحول ہی کا ایک حصہ۔ یہ چار اہم ترین چیزیں، یعنی دوسرے الفاظ میں شیطان بنانے کی فیکٹری،
यजीद और नमरूद बनाने की फैक्ट्री, फिरौन और अबू जहल बनाने की फैक्ट्री हमारे घरों में भी लग सकती है अगर हम इन चार चीजों की जानिब से गाफिल और लापरवाह हो जाएं। मैंने बार बार ये अर्ज किया कि एक मोमिन की मुसलसल ये जिम्मेदारी है कि वो इस बात पे भरोसा न करे। और सबसे बड़ी गलती और हिमाकत वो लोग करते हैं जो इस बात पे भरोसा करते हैं कि हम मोमिन हैं तो हमारा बच्चा भी मोमिन होगा, हम नमाजी हैं तो हमारी औलाद भी नमाजी होगी, हम दीनदार हैं तो हमारी औलाद भी दीनदार होगी। बाद में पछताते हैं, बाद में परेशान होते हैं, लेकिन जब वक्त गुजर जाता तो पहले ही से इस खतरे से आगाह रहिए कि अगर इन चार चीजों में आप कमी कर रहे हैं तो चाहे आप ईमान के अव्वल मरतबे पे फायज हों लेकिन फिर भी औलाद के बिगड़ने के इम्कान पैदा हो जाते हैं। बाज़ औकात हालात इंसान के इख्तियार से बाहर होते हैं, मसलन माहौल जो चौथी चीज है औलाद को बिगाड़ने में। अब एक ऐसा माहौल है कि उससे आप बच भी नहीं सकते, भाग भी नहीं सकते, फरार भी इख्तियार नहीं कर सकते। औलाद उस माहौल में है तो बिगड़ तो जाएगी, लेकिन जब वाकान ऐसी मजबूरी आएगी तो फिर परवरदिगार आलम भी माफ करेगा। चुनाचे जनाब नूह का बेटा वो पहली तीन चीजों की वजह से तो नहीं बिगड़ा, ना विरासत में उसे खराबी मिली, ना तरबियत में उसे खराबी मिली, ना उस्ताद की जानिब से खराबी मिली, उसे बिगाड़ा तो उसके माहौल ने बिगाड़ा। और जब सारा माहौल बिगड़ चुका होता तो फिर किसी के बस में नहीं होता है अपनी औलाद को सही रखना, बस अपना फरीजा हो जाता है आखिरी हद तक कोशिश करना। ताकि सूरह निसा के अल्फाज में वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम, जब कयामत के दिन पूछा जाए कि तुमने क्या हक अदा किया अपनी औलाद का, तो हम बता सकें कि हमने तो इतनी कोशिश की है, इससे ज्यादा ना हमारी ताकत थी ना ही हमारे लिए मुमकिन था। तो असल तो मैदान कयामत के इस सवाल की आपको तैयारी करना है। अब आइए सबसे पहली चीज का सरसरी जायजा ले, इसलिए कि बुनियादी तरबियत, लेकिन तरबियत और विरासत ये दोनों आपस में मिली। तरबियत का मतलब ये कि वालिदैन अपनी औलाद को क्या सिखा रहे हैं, वालिदैन अपनी औलाद को क्या अता कर रहे हैं। आप औलाद से कहते हैं नमाज पढ़ो, ये तरबियत का हिस्सा। आप लड़की से कहते हैं कि चादर ओढ़ो, ये तरबियत का हिस्सा। आप अपनी औलाद से कहते हैं कि गाना ना सुनो, ये तरबियत का हिस्सा। लेकिन तरबियत दूसरे नंबर पर आती है, उससे पहले एक चीज है विरासत। विरासत का मकसद ये कि आप अपनी औलाद से कुछ नहीं कह रहे हैं, लेकिन खुद ब खुद आपकी तरफ से जो चीजें औलाद को मुंतकिल हो रही आपके जहन में भी नहीं, आपके गुमान में भी नहीं। आप तो समझ रहे हैं कि जो हम अपने बेटे से कहेंगे वो वही सीखेगा, आप तो समझ रहे हैं कि जो हम अपनी बेटी को बताएंगे वो उसी पे अमल करेगी। मगर ये दूसरा मरहला, उससे पहले विरासत का मरहला। बहुत सी चीजें आपने नहीं बताई लेकिन आपकी तरफ से औलाद तक मुंतकिल हो गई, जिसके लिए मैंने एक मिसाल भी दी थी कि रिवायतों में तीन चीजों को मुतवातिर, वालिदैन को इन तीन चीजों से मुतवातिर डराया गया है और वार्निंग दी गई। बाप और माँ से कहा गया कि अपनी आंखों, अपने कान और अपनी जबान का तुम्हें ख्याल रखना। औलाद को तुम बेहतरीन तरबियत दे रहे हो, लेकिन अगर तुम्हारी आंखों में खराबी, तो यह खराबी, आंखों की खराबी का मकसद ये नहीं कि मसलन तुम ऐनक लगाते हो या तुम्हें रात को नजर नहीं आता या तुम भेंगे हो, बल्कि आंखों की खराबी का मकसद ये कि तुम्हारी आंख हराम पे उठ रही। औलाद से तुम कुछ ना कहो, आंखों की ये खराबी औलाद तक विरासत में मुंतकिल हो जाएगी। अपने कानों को बचाना, तुम औलाद को मुसलसल तरबियत दे रहे हो और नसीहत कर रहे हो कि तुम्हें हराम चीज सुनने से बचना, लेकिन अगर तुम्हारे अपने कान हराम से बंद नहीं तो खुद बखुद ये चीज औलाद में मुंतकिल होगी। तुम अपनी औलाद को बता रहे हो कि अपनी जबान पे कंट्रोल रखो, लेकिन तुम्हारा खुद अपनी जबान पे कंट्रोल नहीं है। औलाद के सामने तुमने कंट्रोल रखा लेकिन बाहर जाते हो तो कंट्रोल नहीं रहता, ये चीज खुद बखुद औलाद में मुंतकिल होगी। तो पहली चीज विरासत है, जिसके बारे में कई मरतबा, बल्कि शायद दो साल नहीं कई सालों से मैंने तस्किरा किया, इसीलिए सिर्फ इशारतन गुफ्तगु होगी कि विरासत का मकसद ये है कि माँ और बाप का अपना जो मिजाज है, माँ और बाप का अपना जो ईमान है, ये सब औलाद में खुद बखुद मुंतकिल हो जाएगा। आपको कुछ कहने या करने की जरूरत पेश नहीं आएगी। चुनाचे तारीख इस्लाम में कितने ही ऐसे वाकयात हैं कि जहाँ हमें ये पता चला कि बहुत सी औलाद फकत इसलिए नेक हुई, अगर कि उनकी तरबियत में कमी रही, मगर इसलिए नेक हुई कि उन्होंने वालिदैन से नेकियों को खुद बखुद ऑटोमेटिक तरीके से हासिल किया। और बहुत सी औलाद
फकत इसलिए बिगड़ गए, वालिदैन ने तरबियत तो बेहतरीन दी लेकिन अपने आप पे कंट्रोल ना कर सके तो वो खराबियां खुद ब खुद औलाद में मुंतकिल हो गईं। आज मगरबी दुनिया बड़ी तहकीक कर रही है कि अगर एक माँ दवाइयों के इस्तेमाल में बेहतियाती कर जाए तो उसके यहाँ जब कभी बच्चा पैदा होगा, चाहे वो हामिला न भी हो, अभी हामिला नहीं है, लेकिन एक लड़की या एक औरत गलत किस्म की दवाइयां इस्तेमाल कर जाए तो बाद में उसकी औलाद पे इसके असरात जरूर आएंगे। और मैंने एक हदीस भी आपकी खिदमत में 2 साल पहले पेश की थी कि जिसमें पैगंबर कह रहे हैं कि याद रखो, एक हामिला औरत का मकाम खुदा की बारगाह, फकत हामिला है वो औरत और कोई खास इबादत नहीं कर रही, न तिलावत कुरान में लगी, न मुसल्ले पर बैठी, फकत हामिला, खुदा के यहाँ इसका मकाम बेमंजिलत साइम المجاهد فی سبیل اللہ, इसका वही मकाम है जो एक रोजेदार का है और जो एक राह खुदा में जिहाद करने वाले का है। तो मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने इस मौके पर इस हदीस के दोनों पहलू पेश किए थे कि अगर इस रिवायत को सुनने के बाद खवातीन को एक खुशी हासिल हो कि परवरदिगार आलम एक ऐसे अमल पर भी हमें अजर व सवाब दे रहा और एक एक सांस पे अजर व सवाब दे रहा कि जो खुदा की वजह से नहीं बल्कि जो दुनिया का निजाम है कि औरत हामिला होती, दुनियावी गरज से भी शादी हुई, औरत हामिला हुई, लेकिन परवरदिगार उसे इतना अजर व सवाब दे रहा, वहां दूसरी तरफ इस जिम्मेदारी को भी जहन में रखना कि जो रिवायत आप रमजान में 1 महीने के लिए सुनते हैं वही रिवायत औरत के लिए पूरे 9 महीने के लिए बन गई। रमजान में हम यही तो सुनते हैं कि अपने कान को भी हराम से बचाओ, आंख को भी हराम से बचाओ, जबान को भी हराम से बचाओ, हाथ पैरों को भी हराम से बचाओ। 9 महीने जब वो औरत हामिला, उसे इस तरह से अपने दिन और रात गुजारना कि जैसे वाकान वो एक रोजेदार है। जिस तरीके से राह खुदा में जिहाद करने वाला सिपाही जब मुहाज पे जाके बैठता तो उसे कितना अलर्ट और खबरदार रहना पड़ता, एक एक आवाज पे तवज्जो देना पड़ती है, रात को नींद उसकी उड़ जाती है, जरा सा भी पत्ता खड़कने की आवाज आती है शायद दुश्मन हमला करने वाला है, फौरन वो होशियार हो जाएगा, फौरन वो चुस्त हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह हामिला औरत को जिंदगी गुजारना है कि जहां उसके दिल में जरा सा भी वसवसा या शक आया कि शायद कोई गुनाह मेरे अतराफ में हो रहा है, शायद शरीयत की कोई खिलाफ वर्जी मेरे अतराफ में हो रही है, फौरन वहां पे उससे होशियार हो जाना है। ये रिवायत जो 2 साल पहले आ चुकी ये यही बता रही है कि जो तरबियत आप पैदाइश के बाद औलाद को देंगे वो तो एक बहुत बात का मरहला है, गोया मामला बिगाड़ने के बाद आप उसको सही करने जा रहे हैं, असल चीज वरासत है। चुनांचे एक बहुत ही मशहूर वाकया जो हमारे यहाँ बहुत सी किताबों में तो है लेकिन इसमें इख्तिलाफ है कि ये वाकया किसके साथ पेश आया, मैं फकत इसलिए बयान कर रहा हूं कि बाज औकात एक ऐसे शख्स के जो दीनदार है, जहन में यह ख्याल पैदा होता कि क्या मेरा बच्चा आगाह खोई नहीं बन सकता, क्या मेरा बेटा इमाम खुमैनी नहीं बन सकता, क्या मेरी औलाद आगाह मोहसिनुल हकीम या आगाह बुरुजर्दी नहीं हो सकती। बाज औकात जहन में यह सवाल पैदा होता, यह ख्याल आता, तो जहन में रखिएगा कि हमारे सामने तो एक मर्जी आता, एक मुश्तहद आता, एक नायब इमाम आता, हमें क्या पता कि इनके बाप ने और इनकी मां कितनी जहमतें और परेशानियां उठाई तो आज हमारे सामने ये शख्सियत आई। हाँ, मैंने शेख मुर्तुजा का एक वाकया तो अक्सर पढ़ा और इतनी कसरत के साथ पढ़ा कि अब तो बच्चे बच्चे को याद हो गया होगा। शेख मुर्तुजा अंसारी वो अजीम मुश्तहद और नायब इमाम कि जिनको खुद इमाम ने आकर इश्तिहाद की सनद दी थी, लेकिन वो इस मकाम पर पहुंचे तो इस तरह कि उनकी माँ ने यह जुमला कहा कि मैंने अपने बच्चे को कभी बगैर वजू के दूध नहीं पिलाया। इसी तरह हमारी तारीख में एक बहुत ही अहम आलिम मीर बाकर दामाद, कुछ लोग कहते हैं कि यह वाकया इनके साथ पेश आया यानी इनके इनके बाप के साथ, कुछ लोग कहते हैं कि यह वाकया मुकद्दस अर्दबेली के वालिद के साथ पेश आया, कुछ लोग कहते हैं कि यह वाकया मुल्ला मोहम्मद सालेह के वालिद के साथ पेश आया। बहरहाल है कोई मर्जे और आम मर्जे भी नहीं, तारीख शियत के अहम तरीन मराजे में से कोई एक है जिनके वालिद के साथ ये वाकया पेश आया कि फिर उनका बेटा इस मंजिल पे पहुंचा, फिर उनका बेटा इस मकाम पे पहुंचा। बहुत पहले मैंने इस वाकये को बयान किया था, उस वक्त हमारा माहौल और माशरा इस किस्म की रिवायतें सुनने का आदी नहीं था, चुनांचे इस रिवायत का बहुत ज्यादा मजाक उड़ाया गया, कम पढ़ी गई उसके बाद ये रिवायत, लेकिन फकत इसलिए मैं दोहरा रहा हूँ ताकि अंदाजा हो जाए हमारे नौजवानों को भी और हमारी नौजवान बच्चियों को भी
कि बहरहाल औलाद बनती किस तरह से है और बिगड़ती किस तरह से, कि इन्हीं मराजे में से और अहम तरीन मर्जे में से ज्यादातर उलमा ने इसे मीर बाकर दामाद के वालिद के बारे में कहा। मीर मोहम्मद बाकर दामाद तारीख शियत के 10-15 मशहूर तरीन उलमा में से एक है। अगर एक फेरिस्त बनाई जाए कि शियत के पास 1200 साल में जितने मुश्तहिदीन गुजरे इनमें से 15 का इंतखाब किया जाए तो मीर बाकर दामाद का तस्किरा जरूर किया जाएगा, इनका नाम जरूर आएगा। बुलंद मंजिलत पर फायज हैं ये, और ये उन्हीं एक उलमा में से एक है कि जिनके वजूद पर शाह अब्बास ने शुक्र का सिजदा अंजाम दिया था। शाह अब्बास ईरान का वो हाकिम कि जिसका जहन और जिसका कल्ब बदला तो इसके बाद फिर मजहब हक्का की तबलीग में बहुत ज्यादा आसानी हुई। लेकिन शुरू में शाह अब्बास मजहबी मिजाज का नहीं था, इतना मजहबी ना था। एक ऐसा वाकया पेश आया जिसके बाद उसका जहन बदला। जैसे एक आम मजहबी लोग होते हैं वैसा ही शाह अब्बास था। और आम मजहबी लोग क्या हैं? नमाजें पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, दीन के जाहिरी अहकाम पे अमल करते हैं, मजमुआ उनके बगल में दबा होता, तस्बीह उनके हाथ पे होती, सजदे का निशान उनके माथे पे होता, लेकिन इन सारी बातों पे अमल करने के बाद उलमा के खिलाफ हमेशा बदगुमान रहते हैं, आलिम पर तोहमत लगाने को हमेशा तैयार रहते हैं। एक इंतहाई झूठा, इंतहाई फासिक और फाजिर आलिम के बारे में कोई किसी आलिम का नाम लेके गलत बात बता दे, आम मन्ना और सदकना, कुरान और हदीस पर तो वो इतराज कर जाएंगे, लेकिन अगर आलिम के बारे में कोई बात कही जा रही है तो फौरन ईमान ले आएंगे। आपने कितने ही लोगों को देखा होगा कि दाढ़ी की हदीस पेश की जाती है उनके पास 85 इतराज मौजूद है, खुम्स की आयत पेश की जाती है उनके पास सैकड़ों एतराज मौजूद है, लेकिन एक अफवाह भी अगर किसी आलिम के बारे में मशहूर हो गई फौरन यकीन कर लेते हैं। इसलिए कि जहन में पहले से ये बदगुमानी बैठी हुई कि ये उलमा जितने भी हैं माजल्ला सब के सब धोखेबाज हैं, माजल्ला सब के सब फ्रॉड हैं। इन सब का काम यही कि हमें तो ये सारी नसीहतें करते हैं, खुद इसके ऊपर अमल करने को तैयार नहीं होते। पहले से हर एक के बारे में इंसान के जहन में ये तसव्वुर, मैं आम और फासिक और फाजिर अफराद की बात नहीं कर रहा हूँ। मसाजिद के वजू खाने में जाके सुनिए कि जिस पेशिमाम के पीछे नमाज पढ़ी जाने वाली उसी पेशिमाम के कितने कसीदे वहां पढ़े जा रहे हैं। मस्जिद की सफ़े अव्वल में बैठ के कभी वो तफ़सीरें सुनिए कि अगर पेशिमाम के आने में कुछ देर हो रही तो जिस अंदाज से आपस में उलमाए कराम का तस्किरा हो रहा, कभी भी आप हर वक्त इस बात का मुशाहिदा कर सकते हैं। हत्ता ये कि मजलिस सुन के निकल रहे हैं, जिसकी मजलिस में 1 घंटा आके बैठे, जिसकी बात सुनने के लिए 1 घंटा अपना सर्फ किया, लेकिन जब बाहर निकलते हैं तो क्या क्या गुलफशानियां हो रही होती और एक आलिम की गलती से सारे उलमा पर एतराज किया जाता, जिसके बारे में आगाह हुई का जुमला भी है कि अगर किसी एक आलिम की गलती को आपने कह दिया कि सारे उलमा ऐसे होते तो इसमें खुद इमाम जमाना भी शामिल हो जाते हैं। इसलिए कि मासूम ने कहा कि इस उम्मत के अव्वल आलिम हम, एक ही गलती से अगर सबको आपने बदनाम कर दिया। शाह अब्बास जिस वक्त हुकूमत पे आया, एक आम मोमिन दीनी बातों पे अमल भी हो रहा है लेकिन जो दीन के मुहाफिज है उन पे एतराज भी हो रहा। शाह अब्बास का भी ऐसा ही मिजाज था, उसके जहन में भी ऐसी ही बदगुमानियां थी, लेकिन एक ऐसा वाकया पेश आया कि जिसके बाद उसके जहन को झटका लगा, उसकी सारी जिंदगी बदल के रह गई। कि उसके जहन में यह ख्याल था, अच्छा उलमा के बारे में और बुराइयों के अलावा या और बदगुमानियों के अलावा, ये एक बदगुमानी तो हर एक के जहन में पाई जाती है कि एक आलिम किसी दूसरे आलिम को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। ये तमाम साहिबान ईमान के जहनों में यह ख्याल है, इल्ला उन मुखलिस मोमिनीन के जिन्हें पता है कि आलिम मासूम नहीं है, वो हम जैसा इंसान है और शैतान हमारे पीछे इतना नहीं लगा है जितना उलमा के पीछे लगा हुआ। बिल्कुल वही मिसाल कि जो मसलन आजकल वाकयात पेश भी आ रहे हैं कि एक जमाना वो था कि गरीब रोया करते थे, अमीर बड़े इत्मीनान से बैठा करते थे, लेकिन आजकल मसलन जिस किस्म की अगवा की वारदातें हो रही तो गरीब कितने सुकून के साथ होता कि हमारे पास है क्या कि कोई डाका डालेगा, हमारे पास है क्या कि कोई हमारे बच्चे को उठा के ले जाएगा, और जो जितना मालदार है उतना ज्यादा परेशान। तो शैतान के बारे में भी याद रखिए कि वो हम पर और आप पर तो इतनी तवज्जो नहीं देगा, वो यही कहेगा इनके पास है क्या कि जिसे लूटने के लिए मैं जाऊं। उसके उसका तो हर वक्त निशाना उतना, जितना मुकद्दस आलिम है उतना ही शैतान का वो निशाना बनेगा। तो जिनको पता कि हम आलिम से मासूम होने की ख्वाहिश नहीं कर सकते वो तो इन बदगुमानियों से महफूज हैं।
वरना आलिम के बारे में कम से कम यह बदगुमानी तो हर एक के पास है कि एक आलिम दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ता, एक आलिम दूसरे की मजलिस में नहीं जाता। इसका मतलब यह कि ये सब एक दूसरे के दुश्मन हैं, ये सब एक दूसरे से हसद किया करते हैं। शाह अब्बास के जहन में भी ऐसा ही ख्याल था, चुनाचे वो सोचता था कि जब ये उलमा आपस में लड़ रहे हैं तो मुझे क्या जरूरत है कि मैं दीन का कोई काम करूं। एक मर्तबा वो सैर के लिए अपने शहर से बाहर गया, अपने जमाने का बहुत बड़ा हुक्मरान है, जो अकबर आजम जब हिंदुस्तान में है उसका जमाना और शाह अब्बास का जमाना बराबर का जमाना। तो जिस वक्त शाह अब्बास सैर के लिए जा रहा तो दो आलिम उसके साथ हैं, शेख बहाई और मीर मोहम्मद बाकिर दामाद, वही मीर बाकिर दामाद जिनका तस्किरा भी होने वाला। इन्हीं दो शख्सियतों ने शाह अब्बास के जहन को बदला और जिसके बाद इतनी तरक्की ईरान के अंदर दीन अहले बैत को हुई कि बाद लोगों ने जल भुन के ये लिख दिया कि ये शियत तो इन्हीं बादशाहों ने कायम किए, वरना इससे पहले ये मजहब था कहां। फकत इसलिए कि उन्होंने देखा कि एकदम से जो तरक्की मिल रही वो शाह अब्बास के जमाने में मिल रही, और उसका क्रेडिट इन दो उलमा को जाता, एक शेख बहाई को, एक मीर बाकिर दामाद को, कि जिन्होंने शाह अब्बास के जहन को बदला। शाह अब्बास एक मरतबा इनके साथ सैर के लिए जा रहा, सैर के लिए गया तो मीर बाकिर दामाद का जिस्म जरा भारी था, शेख बहाई दुबले पतले, दोनों घोड़े के ऊपर सवार। शेख बहाई का घोड़ा, शेख बहाई ने उसको तेजी से दौड़ाया, वो आगे निकल गया। मीर बाकिर दामाद का घोड़ा आहिस्ता चल रहा है, वो पीछे रह गया। एक मरतबा शाह अब्बास के जहन में वही ख्याल आया कि मुझे एक चांस मिला, जरा देखो तो सही ये उलमा जो मिंबर से दुनिया भर की नसीहतें किया करते हैं एक दूसरे के बारे में इनका क्या ख्याल। चुनांचे एक मरतबा वो पहले अपने घोड़े को दौड़ा के शेख बहाई के पास पहुंचा जो आगे जा रहे थे, और कहा कि ऐ शेख, आपने गुस्ताखी देखी, ये जो मीर बाकिर दामाद है ये आपके साथ आए, लेकिन अपने आप को कितना बड़ा आदमी समझ रहे हैं कि आप तो आगे जा रहे हैं, ये इतना आहिस्ता आहिस्ता कि जैसे कोई बादशाह चला करता, ये पीछे चले आ रहे हैं, इनको आपकी अजमत, आपकी मंजिलत, आपका मकाम भी नहीं पता। अब तसव्वुर तो यही है कि दो बातें मैं कहूंगा तो वो तो पहले ही से इनसे हसद करते होंगे, 10 बातें वो और कह देंगे। शेख बहाई ने कहा कि आया अब्बास, तुम्हारे जहन में क्या ख्याल आया, तो मैं क्या पता कि इस वक्त मीर बाकिर दामाद का घोड़ा, उस पर इल्म का एक इतना बड़ा पहाड़ है कि उससे कदम नहीं बढ़ाए जा रहे, इल्म का एक पहाड़ उस घोड़े के ऊपर बैठा हुआ है, घोड़ा आगे बढ़े तो कैसे बढ़े, इतना बड़ा आलिम उस घोड़े के ऊपर। एक मर्तबा शाह अब्बास अपने घोड़े को सुस्त करके पीछे आया, मीर बाकिर दामाद के पास पहुंचा और कहा कि आपने देखी ये शेख भाई की गुस्ताखी, कि आप इतने बड़े आलिम और वो अपने आप को आपसे भी बड़ा समझ रहे हैं, कि पलट पलट के देखते ही नहीं कि आप कहां इस तरह आगे बढ़े जा रहे हैं कि जैसे आपकी कोई अहमियत ही नहीं। मीर बाकिर दामाद ने कहा कि आए अब्बास, तुम्हें क्या पता, आज शेख भाई का घोड़ा कितना खुश है कि उसको पता है कि इतना मुकद्दस शख्स और इतना बड़ा आलिम मेरे ऊपर बैठा, खुशी के मारे उस घोड़े के हवास काबू में नहीं है, उसका तो दिल चाह रहा होगा कि मैं आसमान में जाके छलांगे लगाऊं कि इतने बड़े आलिम ने मुझे ये शरफ बख्शा के मेरी पीठ पे आके बैठे। शेख बहाई और मीर बाकिर दामाद के एक एक जुमले को सुनते शाह अब्बास एक मरतबा तो शुक्र के सजदे में गिर पड़ा, परवरदिगारा तेरा शुक्र है कि तूने मुझे ऐसे उलमा का जमाना अता किया है कि जिनमें से हर एक दूसरे को अपने से अफजल समझ रहा। और उसके बाद वो शाह अब्बास में तब्दीली आई कि जिसकी मदद से इतनी तेजी के साथ ये दीन हमारे सामने नजर आ रहा। ये मीर बाकिर दामाद कि जो शेख बहाई के लेवल के हैं और तारीख शियत के अहम तरीन उलमा में से हैं। इनके वालिद के बारे में कहा जाता कि जब उनका तालिब इल्मी का जमाना था, औलाद किस तरह से वालिदैन की नेकियों को कबूल करती, वालिदैन ठीक हो तो औलाद ठीक हुआ करती। उन लोगों से माजरत के साथ के जिन्होंने ये वाकया बहुत से उलमा से सुना हुआ, लेकिन खुसूसन जो हमारे बच्चे और जवान, इनके कानों तक इस वाकये को पहुंचा रहा हूं। जब ये तालिब इल्म थे, इनके वालिद, तालिब इल्मों की जिंदगी जैसी गुजरती है आपको तो अंदाजा ही नहीं। आप समझते हैं कि आज इमाम खुमैनी या आयतुल्लाह खुय्या मराज कलाम जो इतने बड़े मकाम पर, मालूम ही नहीं कि किस तरह से यहाँ तक पहुंचे, किस तरह से चिराग का धुआं खा खा के इन्होंने जिंदगी गुजारी, किस तरीके से फलों के छिलके कूड़े के ढेर से उठा उठा के तालीम हासिल की है और उसके बाद परवरदिगार ने इस मंजिलत पे पहुंचाया। बहरहाल इंतहाई गुर्बत का जमाना था, बाज औकात कई कई वक्त गुजर जाते थे और खाने को कुछ नहीं होता, लेकिन इनके घर से मदरसा दूर भी बहुत था।
रास्ते में एक नहर आती थी जिसे पार करके मदरसे जाते थे। एक मर्तबा इनके वालिद को कई वक्त का फाका था, और ऐसा फाका भी नहीं कि घर में खाली बैठे हूँ, रोजाना दर्स लेने भी जाना, एक दिन भी अगर नागा होगा तो दुनियावी तालीम का नुकसान बर्दाश्त हो सकता, दीनी तालीम में तो तालिबे इल्म के लिए मुमकिन ही नहीं कि एक दिन का नुकसान भी बर्दाश्त करे। भूख है, प्यास है, कमजोरी है, टांगे लड़खड़ा रही है, लेकिन जाना पड़ेगा। इसी भूख की शिद्दत में कि जब कई वक्त का फाका मदरसे जा रहे थे, किताब हाथ में है, पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन बहरहाल इंसान की ताकत भी एक हद पे जाके जवाब दे जाती, चुनाचे जहन इनका काम नहीं कर रहा, आंखें किताब पर हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि क्या लिखा। भूख की वजह से जो इंसान की कैफियत होती, नहर के करीब पहुंचे तो देखा कि एक सेब बहता हुआ आ रहा, भूख की शिद्दत में बेख्तियार झुकते हैं और उस सेब को खा लेते हैं, लेकिन जैसे ही मेदे में कुछ गिजा पहुंची और एकदम जहन को झटका लगा कि ये मैंने क्या कर दिया, मैं दीनी तालिबे इल्म हूँ, मैं इल्मे दीन हासिल करना चाहता हूँ, मैं नायबे इमाम बनना चाहता हूँ, और इस वक्त मैंने सारी जिंदगी जितनी एहतियात के साथ गुजारी उसमें बेहतियाती कर ये सेब पता नहीं किसका, इसके मालिक की इजाजत है या इजाजत नहीं, मैंने इसे उठा लिया, चलें यही एक गलती, लेकिन इसके बाद इसे खा लेना तो जायज नहीं था, क्या पता इसका मालिक राजी ना हो। चुनाचे अब परेशानी बढ़ने लगी, क्या किया जाए इस गुनाह की माफी के लिए। अलबत्ता ये अपनी जगह बात है कि इस्लाम में कोई गुनाह ऐसा नहीं कि जिसकी माफी न हो, बस सिर्फ इंसान को मालूमात हासिल करना चाहिए। अब पता है खुद दीनी तालिबे इल्म कि इसके मालिक को ढूंढना पड़ेगा और उससे माफी लेना पड़ेगी। एक सेब की ये बात हो रही, वो थे कि जो एक सेब के लिए परेशान थे, हम हैं कि सेबों का पूरा बाग भी हजम कर जाए तो डकार ना आने पाए, और फिर हम सोचते हैं कि उस जमाने में और इस जमाने में इतना फर्क क्यों हो गया, हमारे बच्चे खोई और खुमैनी क्यों नहीं बनते हैं। बहरहाल इस परेशानी के आलम कई वक्त के फाके में एक सेब मेदे में गया, दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं लेकिन भूल गए, वो दीनी तालीम फायदा ना देगी कि जो हराम रिस्क के जरिए से हासिल की जाए। अब नहर की तरफ चलने लगे कि नहर कहां से बहके आ रही, इसके मालिक का पता चलेगा तो इस नहर की मदद से पता चलेगा। देखा कि ये नहर चलते चलते सेब के एक बाग में दाखिल हो रही, शुक्र का सजदा अंजाम दिया कि एक इशारा तो मिला, इसी बाग का सेब होगा। एक मर्तबा बागबान के पास गए, उसने भी तस्दीक की कि हाँ ये सेब पक रहे हैं और टूट के इस नहर में गिर जाते हैं। कहा कि भाई खुदा के वास्ते मेरा ये गुनाह माफ कर दो कि मैंने बगैर तुम्हारी इजाजत के एक सेब को खा लिया। अच्छा बागबान भी दीनदार, अगर लापरवाह किस्म का होता तो जिस तरह बिल्डिंगों के चौकीदार और जिस तरह से मुख्तलिफ मकामात की हिफाजत करने वाले पहरेदार लापरवाही से कहते हैं कि जाओ सब कुछ माफ है, वो भी कह सकता था कि ये माफ है, लेकिन घबरा के कहता है कि मैं इस बाग का मालिक तो नहीं, मुझे तो फकत पहरेदारी के लिए रखा गया, मैं भला तुम्हें कैसे माफ कर सकता हूँ। अच्छा फिर इसका मालिक कौन है, उसका पता बताओ। कहा कि ये सेब तो वजीर आजम का है, ये पूरा बाग उस वजीर आजम का है, तो ये सेब भी उसी का हुआ, उसके पास जाओ वो माफ करे तो माफ करे। एक छोटे से देहात में रह रहे, मसलन इस्लामाबाद जाना, जिसके पास खाने के पैसे न थे, सफर के पैसे कहां से आएंगे, लेकिन देखिए ये खौफे खुदा है, ये मैदान कयामत में पुरसिश का डर है, ये नामा यामाल खोले जाने के वक्त एक एक अमल का जवाब देने की फिक्र है, तैयार हो गए। दीनी तालीम को छोड़ दिया इसलिए कि बुनियाद हराम हो तो उससे फायदा कैसे मिलेगा। अब तलाश में चले, जहमतें उठा के पहुंचे, वजीर आजम तक एक गरीब तालिबे इल्म किस तरह पहुंच सकता है आप अंदाजा कर लें। वहां तक पहुंचे, एक मर्तबा वजीर आजम को ये वाकया सुना के माफी मांगी, एक लम्हे के लिए वजीर आजम सकते में आ गया, ताज्जुब में आ गया, एक सेब के लिए किसी को इतनी जहमत उठाते नहीं देखा। और जब उसे होश आया तो कहा कि ऐ शख्स मैं हैरान और परेशान हूं कि तुझे क्या जवाब दूं, और कोई आता तो मैं उसे टाल देता, लेकिन अब तूने इतनी जहमत उठाई है इसलिए मैं सही जवाब देने पे मजबूर हूं कि ये बाग फकत मेरा नहीं है, बादशाह का और मेरा दोनों का मिलकर है, आधे का मालिक मैं हूं, आधे का मालिक बादशाह, अपना हिस्सा मैंने माफ किया लेकिन दूसरे का हिस्सा तुझे मैं नहीं कह सकता कि चले जाओ जो इतनी जहमत उठा के आया। अब और घबरा गए, कहा अच्छा फिर बादशाह से मुलाकात करा दीजिए। बादशाह के पास ये पहुंचे, वो हैरत ज़दा रह गए, मेरी मुमलिकत में एक ऐसा गरीब तालिबे इल्म भी हो सकता कि जो आधे सेब का गुनाह माफ कराने के लिए इतनी जहमतें उठा के आए। घबराहट और परेशानी के आलम में है, देखिए आप ये वाकया सुनते हैं और ये समझते हैं कि ये नामुमकिन बात होगी, तो जिसके सामने ये पेश आ रहा उसकी क्या कैफियत और हालत होगी। बस एक मर्तबा कहता कि ऐ शख्स ये जो तू मुझसे गुनाह माफ करवाने आया, एक शर्त पे मैं गुनाह माफ करूंगा, तुझे
मेरी एक बेटी से शादी करना होगी, लेकिन बेटी कैसी है? जो आंखों से अंधी, कानों से बहरी, जबान से गूंगी है, हाथों से लूली, उससे शादी करेगा तो मैं ये अपना हक माफ करूंगा, वरना अपना हक माफ करने को तैयार नहीं। जरा सोचिए, एक नौजवान जिसका इब्तिदाई शबाब, जिसे सारी जिंदगी गुजारना और उसके सामने कितनी भयानक आइंदा जिंदगी पेश की जा रही। अरे अगर किसी आम घराने की लड़की होती तो चलो अभी शादी करके बाद में तलाक भी दे देते, मगर बादशाह की बेटी से शादी करना आसान है, उसको छोड़ना या तलाक देना कितना मुश्किल। मगर एक तरफ कयामत, एक तरफ दुनिया, सारी जवानी तबाह हो रही, मगर ये सौदा कबूल है अगर आखिरत बच जाए। और सिर्फ आधे सेब की खातिर, आधा सेब तो माफ हो चुका, कहा कि मैं तैयार और राजी हूँ। चुनाचे ये शादी हुई, जैसे ही सीगा निकाह मुकम्मल हुआ, बादशाह ने कहा अब मैंने अपना हक माफ किया। कितने बुझे दिल के साथ, कितने अफसुरदा दिली के साथ दुल्हन के कमरे में ये नौजवान दाखिल हो रहा होगा। ये शौहर और बीवी थे जिन्होंने दुनिया के सामने तारीख हैशियत के अहम तरीन 15 मुश्तहदीन में से एक मुश्तहद पेश किया है। जब ऐसा शौहर हो, जब ऐसी बीवी हो, एक मर्तबा इंतहाई अफसुरदा दिली के साथ दुल्हन के कमरे में दाखिल हुए, क्या किया जाए? अब जो मुस्तहबात इस्लामी है उस पर तो अमल करना, चुनाचे जो नमाज पढ़ने का हुक्म है, जो दुआ मांगने का हुक्म है, उसके बाद परेशानी के आलम में खड़े। दुल्हन ने एक मर्तबा आवाज की, आइए तशरीफ रखिए। आवाज का सुनना कि घबरा के दरवाजा खोला और बाहर निकल गए। बादशाह वक्त को अगली सुबह को इत्तला मिली, एक मर्तबा बुलाया, जलाल की आलम में कहा कि मैंने पहले ही शर्त लगाई थी, फिर तू इस कमरे से बाहर क्यों निकला था? घबरा के कहा फकत इसलिए कि मेरे दिल में यह खौफ पैदा हो गया कि शायद किसी गलत फहमी और धोखे के नतीजे में मैं गलत जगह पे आ गया हूँ, क्योंकि आपने कहा था कि आपकी बेटी आंखों से अंधी, लेकिन वो मुझे देख रही। आपने कहा था कि आपकी बेटी मुंह से गूंगी, लेकिन उसने तो मुझसे बात की थी। आपने कहा था कि आपकी बेटी हाथों से लूली, लेकिन उसने तो मेरे लिए जगह खाली की थी। तो मुझे यकीन हो गया कि ये आपकी बेटी नहीं, किसी गैर औरत के कमरे में मैं आया हूँ, इसलिए घबरा के बाहर निकला। बादशाह मुस्कुराया और कहा कि जो मैंने कहा था वो भी सही, जो तूने देखा वो भी सही। अपनी बेटी को मैंने अंधी इसलिए कहा कि जब से उसने होश संभाला किसी नामहरम पे निगाह नहीं डाली। मैंने उसे गूंगी इसलिए कहा कि जब से उससे बात करना आई किसी नामहरम से उसने बात नहीं की। मैंने बहरी इसलिए कहा कि जब से बालिग हुई उसने किसी नामहरम की आवाज नहीं सुनी। और मैंने लूली इसलिए कहा कि जब से बालिग हुई उसने किसी नामहरम से हाथ नहीं मिलाया या उसके जिस्म को मस नहीं किया, इसलिए मैं इसे अंधी और बहरी और गूंगी कह रहा था। और जब मेरी ऐसी बेटी निकली तो मैंने सोचा कि इसकी शादी फिर किसी ऐसे ही दीनदार लड़के से होना चाहिए। किसी बादशाह से शादी करना, किसी शहजादे से शादी करना, किसी वजीरजादे से शादी करना, किसी मालदार से शादी करना बेकार है। जब आधे सेब की खातिर तू मेरे पास आया तो मैंने सोचा कि मेरी बेटी के लिए इससे बेहतर रिश्ता कोई नहीं हो सकता है। तो जाओ खुदा का शुक्र भी अदा करो, जिस्मानी एतबार से मेरी बेटी बिल्कुल सही और सालिम है। अब आप अंदाजा करें कि बादशाह के महल में रहने वाली शहजादी दीन की कितनी पाबंद है। इस लड़की ने जिस मेयार पे जिंदगी गुजारी है वो इस्लाम वाजिब नहीं करता। हाँ, हमारी बच्चियों को इजाजत है, नामहरम से बात की जा सकती है, नामहरम की आवाज कान में पड़े तो वो हराम नहीं है, और अगर कभी कोई ऐसा मसला हो तो नामहरम को देखा भी जा सकता है। ये वाजिबात की बात मैं नहीं कर रहा, ये ना समझिए कि हर लड़की को इस मेयार पे पूरा उतरना चाहिए, मगर ये खुद उसकी दीनदारी है, मगर ये खुद उसका तकवा और परहेजगारी है। बताया कि देखो एक लड़की हो तो ऐसी कि आंखें हराम से बचे, कान हराम से बचे, जबान हराम से बचे, और शौहर हो तो ऐसा। नतीजा ये निकला कि मर्जी हमारे सामने आए, नतीजा ये निकला कि नायब इमाम हमारे सामने आया, और वो मर्जी और नायब इमाम कि जिसने शियत की तारीख में एक इंतहाई अहम रोल प्ले किया है, इतना ज्यादा इस मजहब की तबलीग में। यह है वरासत, यह है सबसे पहली चीज औलाद की तरबियत में। माँ बाप इतने नेक और दीदार हो तो अब खुद ब खुद आगाज हो जाता है एक मर्जे का, खुद ब खुद आगाज हो जाता है। शानदार बिल्डिंग नहीं बन सकती जब तक कि उसकी बुनियाद सही ना हो। अगर बुनियाद आप कच्ची और कमजोर रखेंगे तो जाहिरी एतबार से कितनी ही अच्छी और खूबसूरत इमारत बनाए दो मंजिल से ऊपर नहीं ले जा सकते हैं, वरना गिर जाएगी। मर्जे किसे कहते हैं कि जो माउंट एवरेस्ट से ज्यादा बुलंद होता है, जो अजमत के अंदर इमाम की तो खैर पांव के
خاک کے برابر ہے مگر دنیا کے تمام بادشاہوں سے بلند ہے مگر دنیا کے تمام حکمرانوں سے زیادہ بلند ہے جس کے سامنے کائنات اس لیے جھکتی ہے کہ وہ امام کے سامنے جھک رہا ہے مگر اس کی بنیاد اتنی مضبوط ہونا چاہیے اگر ہم اپنی اولاد کو اس منزل پہ نبی پہنچانا چاہیں فقط ایک عام دیندار بنانا چاہیں تب بھی ہمیں کچھ تو خیال کرنا پڑے گا اس بچی کی طرح سے ہماری بچی تربیت نہ پائے اس لڑکے کی طرح سے ہمارے بچے دیندار نہ بن پائیں کہ چاول کے ایک دانے اور گندم کے ایک دانے کا حساب رکھیں لیکن پھر بھی شریعت کے ظاہری واجبات کی پابندی آپ کریں تو وراثت میں اولاد کو منتقل ہوگی یہ پہلی چیز کا مختصر بیان ہے انشاءاللہ مزید اس کی تفصیلات آئیں گی اور ابھی جو میں نے بات کہی یہ نقطہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ میں بات کر رہا ہوں شادی سے پہلے کی زمانہ حمل میں جو احتیاط شوہر اور بیوی کو کرنا ہے وہ ایک بات کا موضوع یہ بات ہو رہی ہے ابھی شادی بھی نہیں ہوئی لڑکا اور لڑکی اتنے دیندار ہوں تو اولاد دیندار ہوتی ہے یہ مرحلہ پھر انشاءاللہ بعد میں آ رہا اور جب ایسی ہی دیندار اولاد ہوا کرتی جب ایسی ہی پابند شریعت اولاد ہوا کرتی ایسے گھر کے نتیجے میں کہ جہاں حکم خدا کے آگے کسی کا حکم نہیں مانا جاتا دیندار اولاد اکثر ایسے ہی گھر سے پیدا ہوتی جہاں ہر آدمی صرف اور صرف تابع اور فرمان ہے حکم خدا کا اور نہ کوئی حکم اس پہ چل سکتا ہے نہ کسی کی بات وہ مان سکتا ہے نہ کسی کی خواہش پوری کر سکتا ہے نیک اولاد نیک گھرانے سے آئے گی نیک گھرانہ جو مکمل تابع اور فرما بردار ہو حکم خدا کا ایسا نہیں کہ فائدے کے وقت حکم خدا کو مانے نہیں اگر نقصان بھی ہو رہا ہے تو حکم خدا کو مانے اور اس کی بہترین مثال آپ کے سامنے وہ گھرانہ بنے گا کہ اگر 28 رجب کو حسین نے حکم دیا کہ سب کو چلنا تو کسی نے اعتراض نہیں کیا چھوٹے سے لے کر بڑے تک کسی نے سوال نہیں کیا کہ اتنی گرمی کے موسم میں ہم کہاں جا رہے ہیں کیوں اپنا وطن چھوڑ کے جا رہے ہیں کیوں نانا کا روزہ چھوڑ کے جا رہے ہیں ایک سوال بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا میں نے کل بھی عرض کیا تھا آج بھی دہرا دوں یہ مصائب کی تفصیل تو انشاءاللہ آپ رات کی آخری مجلس میں سنا کریں گے لیکن بہت ہی مختصر چند جملے اس مجلس کے لیے بھی ضروری ہیں کیا کسی نے اعتراض کیا چھوٹے سے لے کر بڑے تک کیا کسی بچے کو اپنے دوستوں کا ساتھ چھوٹنے کا افسوس ہو رہا حکم امام آ چکا ہے تو ہمیں ماننا ہمیں تسلیم کرنا اور عجیب بات یہ کہ یہ بھی پتا ہے کہ کن مصائب کا سامنا کرنے جا رہے ہیں حسین سب کو بتا کے لے جا رہے ہیں حسین سب کو آگاہ کر کے جا رہے ہیں قافلے والوں کو تو چھوڑیں جو حسین کے بزرگ گھر میں رہیں گے دیکھیے عام طور پہ یہی تو ہوتا کہ اگر آپ کسی بڑی پریشانی کا سامنا کرنے جا رہے ہیں تو گھر والوں کو بتا کے نہیں جاتے ماں کا دل پریشان نہ ہو نانی کا دل پریشان نہ ہو بزرگوں کو پریشانی زیادہ ہوتی ہے چھوٹوں کے بارے میں انسان حقیقت کو چھپاتا لیکن جو حسین اپنے ان رشتہ داروں کو حقیقت بتا کے جا رہے ہیں کہ جو اس مدینے میں رہیں گے وہ رشتہ دار کتنے پریشان ہوں گے وہ جو ساتھی ایک ساتھ جا رہے ہیں ایک دوسرے کی مصیبت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے لیکن وطن میں رہ جانے والوں کی پریشانی ایک خیر و عافیت کے سفر میں رشتہ دار چلے جائیں تو جو گھر کے بزرگ ہیں جب تک کہ وہ واپس نہ دیکھ لیں اپنے رشتہ داروں کو ان کے دل کو سکون نہیں آتا ہے ان کے دل کو چین نہیں آتا ہے تو حسین انسانی فطرت اور نفسیات کے خلاف کام کر رہے ہیں کہ اپنے گھر کے بزرگوں تک کو بتا کے جا رہے ہیں تاکہ یہ حقیقت ہمارے سامنے آ جائے کہ چھپایا حسین نے کسی سے بھی نہیں تھا کہ کیا امتحان دینا سب خوشی سے شریک ہو رہے ہیں سب خوش دلی سے شریک ہو رہے ہیں چنانچہ تاریخ کے آخری جملے سن لیجیے کہ جب حسین نے سب کو الوداع کہہ دی سارا گھرانہ حسین کا قافلہ سواریوں میں سوار ہو چکا اب حسین کی باری آ رہی ہے سب کو آخری سلام کرنے کی ایک مرتبہ گھر کے بزرگوں کے پاس پہنچے نانا کی قبر کو تو الوداعی سلام کر چکے ہیں ماں کی قبر کو تو الوداعی سلام کر چکے ہیں ایک مرتبہ گھر کے بزرگوں کے پاس پہنچے سب سے پہلے پھوپھی کی نگاہ پڑی کہا حسین بیٹا میں بہت دیر سے تجھے تلاش کر رہی تھی ایک خواہش تیری پھوپھی کی ہے تجھ سے حکم نہیں دیا بزرگ ہونے کے اعتبار سے حکم نہیں دیا پتا ہے کہ حسین امام وقت ہیں ایک خواہش ہے تیری پھوپھی کی کہ اگر ہو سکے تو ان تاریخوں میں اپنے اس سفر کو منسوخ کر دے حسین نے کہا پھوپھی اماں آخر کیوں کہا کہ بیٹا بیٹا جب سے یہ سفر کی تیاری ہو رہی ہے میرے کان میں کسی بی بی کے رونے کی آواز آ رہی ہے بیٹا جب تیرا بابا اس دنیا سے گیا تھا تب بھی میں نے یہ رونے کی آواز سنی تھی جب تیرا بھائی حسن اس دنیا سے گیا تھا تب بھی میں نے رونے کی آواز سنی تھی حسین نے سر جھکا کے کہا پھوپھی اماں آپ تو خالی آواز سن رہی ہیں اور میں اپنی ماں کو اپنی آنکھوں سے اپنا ماتم کرتے دیکھ رہا ہوں لیکن اماں ہی سے کیا ہوا وعدہ ہے جسے پورا کرنے کے لیے آپ کا
का हुसैन जा रहा है। अब ये जो सुना तो फूफी खामोश हो गई और फिर हुसैन नानी के हुजरे में आते हैं। उम्मे सलमा को पता है कि हुसैन जा रहे हैं, मगर सवाल करती है, बेटा इतना और बता दे अपनी बूढ़ी नानी को कि कहाँ का इरादा है, किस तरफ का सफर है। कहा, नानी मैं इराक की जानिब जा रहा हूँ, इराक का नाम सुनना है। उम्मे सलमा तड़प उठी, बेटा इराक न जा, क्योंकि मैंने तेरे नाना रसूल खुदा से सुना था कि जब मेरा हुसैन इराक जाने के लिए आए तो इस तरह उसे अलविदा कहना जिस तरह मरने वालों को खुदा हाफिज कहा जाता है। हुसैन सर झुका के कहते हैं, नानी आपने फकत नाना से इराक का नाम सुना है, कहिए तो मैं आपको इराक की जमीन दिखा भी दूं। एक मरतबा उम्मे सलमा तड़प के कहती है, हुसैन बेटा जरा उस जमीन की जियारत तो करा। हुसैन का हाथ उम्मे सलमा की आंखों पे पहुंचा, एक मरतबा एक बेआबो गिया मैदान नजर आ रहा है जिसमें जगह जगह कुछ लाशें पड़े हुए हैं। उम्मे सलमा की निगाह पड़ी एक ऐसा लाशा जिसका जिस्म टुकड़े टुकड़े हो चुका। हुसैन बेटा ये किसका लाशा है? कहा, नानी ये आपके हसन के लाल कासिम का लाशा है। एक मरतबा उम्मे सलमा की निगाह पड़ी एक ऐसा लाशा और जवान का लाशा जिसके कलेजे में बर्ची का टूटा हुआ फल उम्मे सलमा को यहां से नजर आ रहा। बेटा ये किस जवान का लाशा है? कहा, नानी ये आपके अकबर का लाशा है। एक मरतबा उम्मे सलमा की निगाह पड़ी, घोड़े पे कोई सवार है मगर उसके दोनों बाजू कलम हो चुके हैं और वो घोड़े से जमीन पे गिर रहा। अरे बेटा हुसैन ये कौन नौजवान है? कहा, नानी ये मेरे बाबा की निशानी अब्बास से अलमदार है। और एक मरतबा उम्मे सलमा ने देखा एक जईफ शख्स जिसके चेहरे पे खून मला हुआ है, हाथों में एक नन्हे से बच्चे का लाशा है जिसके गले में तीर पेवस्त है। अरे हुसैन बेटा ये कौन है और ये बच्चा कौन है? कहा, नानी ये आपका हुसैन अपने अली असगर को लेके खड़ा। और आखिर में एक मंजर आया उम्मे सलमा के सामने, खेमे का सहन है, कोई सिया पोश बीबी बार बार कभी दरे खेमा तक जाती है, कभी मदीने का रुख करके फरियाद करती है। उम्मे सलमा घबरा गई, बेटा हुसैन अरे ये कौन बीबी है और क्या फरियाद कर रही? कहा, नानी आपने नहीं पहचाना? अरे ये आपकी बेटी जैनब है जो अपने भाई की शहादत के वक्त कभी दरे खेमा पर जाती और कभी अपने नाना से फरियाद करती। एक सूरह फातिहा की इल्तिमास